अगर आप ध्यान से देखो, जब ब्लैक पैंथर में शूरी ने अपने भाई टिचाला के लिए एक खास पेयर ऑफ शूज डिजाइन किए थे जो चलते समय पूरी तरह साउंड प्रूफ थे। ये क्या है? ये तो मुझे पूछना चाहिए कि ये क्या है। बाबा आदम के जमाने वाली चप्पल पहन के क्यों घूम रहे तुम्हें हो? मेरी शाही सैंडल्स पसंद नहीं है? ये पहन के देखो। जब ब्लैक पैंथर उन्हें पहनता है तो शूरी बताती है कि ये फुली ऑटोमेटेड हैं और कम्प्लीटली साउंड अब्सॉर्बेंट बनाए गए हैं। लेकिन कुछ समय बाद वही शूज चलते समय हल्की आवाज करने लगते हैं। डिलीट करो वीडियो।